بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي بيده الحق والصواب والصلاة والسلام على سيدنا محمد الذي دينه إلى يوم الحساب وعلى آله وأصحابه الذين هم أولو الألباب أما بعد فأولا أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله رضينا بالله تعالى ربا وبالإسلام دينا ابی محمد صلی اللہ علیہ وسلم نبی و رسولہ قال اللہ عز وجل فی کتابہ العظیم یا ایھا الذین آمنوا اطیعوا اللہ و اطیعوا الرسول و اولی الامر منکم فان تنازعتم فی شیء فردوه الی اللہ و رسول صدق اللہ مولانا العظیم و صدق رسوله النبی الکریم و نحن علی ذلک لمن الشاہدین و الشاکرین و الحمد للہ رب العالمین تمام اہل ایمان بھائیوں کو آج ادا کی جانے والی عید پر عید مبارک ہو۔ اللہ جل شانہ رمضان کے روزوں کو بھی قبول فرمائے اور آج عید کی ادائیگی کو بھی اپنے بارگاہ عالی میں قبول فرمائے۔ حضرات، رؤیت ہلال کے سلسلے میں اس وقت جو بحث علماء اور ماہرین سے نکل کر عوام تک پہنچ گئی ہے اور جس کی بنا پر بے شمار اہل علم، علماء، ائمہ، بلکہ عوام کے اکثر حلقے ایک انتشار کا شکار ہیں، اس لیے ضرورت پڑی کہ اس سلسلے میں ایک مختصر سی وضاحت کی جائے۔ اگرچہ متعدد مستند اہل علم نے اس سلسلے میں تشفی بخش وضاحت فرما دی ہے، لیکن اس کے باوجود بہت سارے حضرات علماء، بہت سارے مساجد کے امام، بہت سارے اداروں کے ذمہ دار اور مختلف علاقوں کے عوام اس انتظار میں ہیں کہ کچھ مزید وضاحتیں ہونی چاہیے۔ اس لیے بہت غور و خوض کے بعد، بہت بحث و تمہیز کے بعد اب مناسب سمجھا جا رہا ہے کہ اس سلسلے میں اپنے بھائیوں کے سامنے موقف کو واضح کیا جائے۔ حضرات، رؤیت ہلال کا مسئلہ کوئی چھوٹا مسئلہ نہیں ہے، یہ بہت بڑا، بہت ہی بڑا مسئلہ ہے، یہ بہت بڑی اور بہت ہی بڑی ذمہ داری ہے۔ اور اس وجہ سے کہ جس مسئلے کے ساتھ کروڑوں لوگوں کے روزوں کا، کروڑوں لوگوں کے عید کا اور لاکھوں لوگوں کے اعتکاف کا مسئلہ جڑا ہوا ہے، ظاہر ہے وہ کوئی چھوٹا مسئلہ نہیں ہے۔ اس لیے جس فرد یا جس ادارے کو اس کی ذمہ داری دی جاتی ہے، اس کے کندھوں پر ایک بہت بڑا بوجھ آ جاتا ہے۔ جناب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد مبارک مؤذن کے متعلق یہ ہے، المؤذن مؤتمن، اذان پڑھنے والا امانت دار ہے۔ اس کا مفہوم یہ ہے کہ اذان پڑھنے والا ٹھیک وقت پر اذان پڑھنا چاہیے، اگر وہ وقت سے پہلے اذان پڑھے گا تو وہ بھی درست نہیں، اور دیر کر کے اذان پڑھے گا تو اس میں بھی غلطیوں کے خطرے ہیں۔ مثلا فجر کی اذان اگر وقت سے پہلے پڑھی گئی تو اذان نہیں ہوگی، اور اگر دیر سے پڑھی گئی تو ہو سکتا ہے لوگ سحری کھاتے رہیں گے، اس لیے کہ ابھی اذان ہوئی نہیں۔ اس لیے مؤذن کو آپ علیہ السلام نے فرمایا وہ امانت دار ہے، اس کے کندھوں پر ایک ذمہ داری ہے، وہ امانت داری کے ساتھ ٹھیک وقت پر اذان پڑھے۔ مؤذن کو امانت دار کہا گیا کیونکہ اس کے اذان کے ساتھ لوگوں کی نمازیں جڑی ہوئی ہیں، اس کے اذان کے ساتھ لوگوں کے سحر اور افطار جڑے ہوئے ہیں، اس کے کندھوں پر ذمہ داری ڈالی گئی۔ تو جب پورے خطوں کے لوگوں اور کروڑوں لوگوں کے روزوں اور عیدوں اور اعتکاف کے مسائل ہوں تو ظاہر یہ کوئی چھوٹی ذمہ داری نہیں ہے۔ اسلام نے اجتماعی ذمہ داریاں اداروں کے حوالے کی ہیں، جیسے موجودہ زمانے کے حکومتوں میں عام طور پر تین بڑے بڑے شعبے ہوتے ہیں، مقننہ، عدلیہ اور انتظامیہ۔ بس ٹھیک اسی طرح سے اسلامی حکومت میں
एक अहम तरीन शोबा अदलिया का भी है। अदलिया के माना है कि इस्लामी अदालत होगी, उसमें काजी होगा और काजी जो है वो मामलात का फैसला करेगा। तो इस्लाम ने रुयत हिलाल का फैसला भी इस्लामी अदालत के हवाले किया है। चुनांचे तमाम इस्लामी तारीख में रुयत हिलाल के फैसले जब भी हुए हैं, गवाह काजी के सामने हाजिर होकर के गवाहियां पेश करते थे। ये काजी इलाकों के अंदर हुआ करते थे और हर हर इलाके का काजी उस इलाके के गवाहों की गवाही लेकर के फिर फैसला सुना देता था कि चांद हो चुका है, रमजान शुरू कर दिया जाए, या चांद हो चुका है, रमजान खत्म हो गया और ईद उल फितर मनाई जाए। जाहिर है काजी के सामने जब गवाह आएंगे तो गवाहों की बुनियाद पर ही काजी फैसले करते थे। चाहे बारहा इस्लामी तारीख में और मुल्कों में ऐसा भी हुआ है कि गवाही नहीं आ सकी और फैसला कर दिया गया कि रमजान बरकरार है और अगले दिन गवाही आ गई और फिर फैसला कर दिया गया कि गवाही चूंकि आ चुकी है इसलिए रमजान खत्म हो गया है। अगर ईद पढ़ने का वक्त होता था तो ईद पढ़ी जाती थी और अगर नहीं तो अगले दिन ईद का ऐलान होता था। खुद जनाब रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुबारक जमाने में भी एक मरतबा यह वाकया पेश आ गया है कि शाम को गवाही नहीं आ सकी, अगले दिन गवाही आई है जबकि उस दिन रोजा चल रहा था और फिर आप अलैहिस्सलाम ने रोजा तोड़ देने का हुक्म दे दिया और उसके बाद ईद की नमाज पढ़ी गई। खुद मुझे याद है कि देवबंद के जमाने में शाम को गवाही का निसाब पूरा नहीं हुआ इसलिए रमजान के बरकरार रहने का फैसला हुआ। अगले दिन तमाम लोग रोजे से थे, दिन के तकरीबन दोपहर के करीब गवाही आ गई और गवाही की खूब तनकीह की गई, खूब छानबीन की गई और उसके बाद गवाही सुनने वालों को जब इत्मीनान हो गया कि गवाही दुरुस्त है तो ऐलान कर दिया गया कि रमजान कल शाम खत्म हो चुका है, आज का रोजा जो है वो तोड़ दिया जाए और ईद की नमाज कल सुबह पढ़ी जाएगी। इसलिए इस तरह की सूरत हाल में तंग दिल नहीं होना चाहिए और इस तरह की सूरत हाल में बिला जरूरत बहस व मुबासे में अपने आप को मुतला नहीं करना चाहिए। यह सूरत हाल पेश आ सकती है और जब सूरत हाल पेश आ जाए तो उसको फेस किया जाएगा। हजरात, कुरान करीम की आयत मैंने पढ़ी जिसमें अल्लाह ताला शानहु इरशाद फरमाते हैं कि ऐ ईमान वालों, तुम अल्लाह की इताअत करो, अल्लाह के नबी की इताअत करो और उलिल अम्र की इताअत करो। उलिल अम्र के माना है कोई भी मामला जिस इदारे के हवाले कर दिया गया हो और वो इदारा उस मामले के हल करने का जिम्मेदार हो, वो इदारा, वो फर्द उस मामले का उलिल अम्र है। जैसे ममलकत इस्लामिया में अमीरुल मोमिनीन उलिल अम्र है, दीन के किसी मसले में अहले इल्म उलिल अम्र है। रुयत हिलाल के सिलसिले में अगर किसी इलाके में कमेटी है तो वह कमेटी वहां के उलिल अम्र होगी और अगर किसी जगह कोई काजी है तो वह काजी इस रुयत हिलाल का उलिल अम्र होगा। अल्लाह ताला शानो फरमाते हैं फ़इन तनाज़अतुम फ़ी शैइन, अगर तुम्हें किसी मामले में इख्तलाफ राय हो जाए, फरुद्दुह इलल्लाहि व रसूल, तो इस मामले को अल्लाह और अल्लाह के रसूल के हवाले कर दो, यानी दीन के हवाले कर दो। जब तुम्हें आपस में इख्तलाफ राय हो जाए तो दीन के हवाले कर दिया जाए और दीन के उसूलों के मुताबिक दीन का फैसला करने वाले फैसला सुनाएंगे। अल्लाह जल्ला शानहु दूसरी जगह इरशाद फरमाते हैं वइदा जाअहुम अम्रुन मिनल अम्र अविल खौफ अज़ाउ बिही वलौ रद्दूहु इलर रसूल व इला उलिल अम्र मिनहुम लअलिमहुल लदीना यस्तंबितूनहु मिनहुम, के जब भी कोई मामला पेश आ जाए, इस आयत मुबारका से जो उसूल निकलता है वो ये कि जब भी कोई मामला पेश आ जाए उसको बिला जरूरत बहस व तमीज का मौजू बनाने के बजाय अहले इल्म के हवाले कर दिया जाए, मुतअल्लिका माहिरीन के हवाले कर दिया जाए। लअलिमहुल लदीना यस्तंबितूनहु मिनहुम, के जो अहले इल्म उस मैदान के माहिर और वाकिफ हैं तो वो उसका फैसला सुना देंगे जो भी उनका फैसला होगा। तो मुसलमानों का मिजाज ये होना चाहिए कि जब भी कोई मामला सामने आ जाए फौरन उसके हवाले कर दिया जाए कि जिनका ये काम है ये उनकी जिम्मेदारी है कि इस मामले के तमाम पहलुओं को सामने रख करके फिर शरीयत का फैसला सुना दें और जब वो शरीयत का फैसला सुनाएंगे उसके बाद हम उस पर अमल करने के जिम्मेदार होंगे। शरीयत का फैसला सुनाने में खुदा नखास्ता अगर उनसे कोई गलती हो जाए तो उसके जिम्मेदार वो होंगे, लेकिन वो तमाम तर कोशिश के बावजूद, गौर खौज के बावजूद, जितना मुमकिन तौर पर उसके पहलू सोचे जाने चाहिए उन तमाम पहलुओं पर गौर करने के बाद अगर वो फैसला सुनाते हैं और दुरुस्त फैसला होता है तो उनको दो अजर मिलते हैं और अगर खुदा ना खास्ता उनका फैसला गलत हो जाता है तब भी वो अजर के मुस्तहिक हैं। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम का मशहूर इरशाद है, हदीस के तमाम किताबों में हदीस मौजूद है,
इज्तिहाद अल हाकिम, इज्तिहाद का फैसला करने वाला, जब पूरी कोशिश करने के बावजूद के बाद कोई फैसला सुनाए, फ़इन असाबा फलहु अजरान, अगर उसने दुरुस्त फैसला किया तो उसको दो अजर होंगे, वइन अख्ता फलहु अजरुन वाहिद, अगर फैसला करने में उसको तमाम तर कोशिश, तमाम तर गौर खौज के बाद, तमाम तर तहकीकात के बाद, बेहतर नतीजे तक पहुँचने के लिए जो कुछ किया जाना चाहिए वो सब कुछ करने के बाद अगर उससे खता हो गई तब भी उसको एक अजर मिलेगा। रोयत हिलाल के सिलसिले में बाकायदा एक इदारा खड़ा किया गया है, उस इदारे को तमाम मुमकिन सहूलियात फराहम की गई हैं, उसमें तमाम मसाले के अहले इल्म जुड़े हुए हैं, मौसमियात के माहिरीन और फलकियात के माहिरीन की आरा सामने रखी जाती हैं, हर हर इलाके के साथ उसका रबता रहता है, उसके बाद फिर गवाहियाँ जमा की जाती हैं, हर इलाके के मौसम के सूरत हाल को सामने रखा जाता है और तवील गौर खौज के बाद और बहस तमहीज़ के बाद इस बदजनी का गुमान नहीं होना चाहिए, इस बदजनी का ख्याल नहीं आना चाहिए कि वो किसी के इन्फ्लुएंस में आएंगे या किसी मफाद के बना पर गलत फैसला करेंगे, नहीं, घंटों के गौर खौज के बाद जिस नतीजे पर वो पहुंचे उस नतीजे का उन्हें इजहार कर दिया कि साहब गवाहियों की बुनियाद पर रोयत हिलाल का ऐलान कर दिया जाता है कि चांद नजर आ चुका है, इसलिए ये रमज़ान ख़त्म हो गया और कल सुबह को ईद उल फितर की नमाज अदा की जाए, ईद उल फितर का फरीजा अदा किया जाए। जिस इदारे की तरफ से यह ऐलान किया गया उसमें अहले इल्म भी हैं, इसमें मौसमियात के माहिरीन भी हैं, इसमें जो जो टेक्निकल ज़रूरत की चीज़ें हैं वो सारी जमा हैं, रबते जो सारे इलाकों के साथ उनके होने चाहिए वो होते हैं और उसकी बुनियाद पर वो फैसला करते हैं। तमाम तर कोशिश के बावजूद अगर उनका फैसला हक है तो अल्हम्दुलिल्लाह, लेकिन अगर खुदा न खास्ता उनका फैसला दुरुस्त न हुआ तो उस वक्त उम्मत मुस्लिमा की जिम्मेदारी क्या होगी? जवाब यह है कि पहले इस पर देखा जाना चाहिए कि फैसला गलत होने का सबूत क्या है। अगर फैसला गलत होने का वाकतन कोई कतई सबूत है तो वो जो एतराज हैं वो सब उन्हीं के सामने पेश किए जाने चाहिए कि आपका किया हुआ फैसला इन इन उमूर की बिना पर सुकुम से खाली नहीं है, इस पर दोबारा गौर किया जाए। लेकिन जाहिर है रमजान खत्म हो चुका, ईद की नमाज का फैसला हो चुका, करोड़ों लोगों ने ईद की नमाज अदा फरमाई। अब हमारे एक मोहतरम बुजुर्ग जो खुद इस इदारे के जिम्मेदाराना ओहदे पर साल हर साल तक फाइज तशरीफ फरमा रहे और उन्होंने इसकी क्यादत भी फरमाई, उनको इस मसले से इख्तलाफ़ राय हो गया। इख्तलाफ राय करने का हर एक को हक है और इख्तलाफ राय न कोई मज़मून चीज़ है न गैर मुतवक्के चीज़ है। हज़रात साहब इकराम रहमहुम रज़वानुल्लाह ताला अलैहिम अजमाइन, मैं भी इख्तलाफ राय होता था। हज़रात फुकहा इकराम रहमहुल्लाह ताला, मैं भी इख्तलाफ राय होता है और हर हर जगह इंतजामी उमूर में भी इख्तलाफ़ राय होता है, मसाइल शरिया में भी इख्तलाफ़ राय होता है। वसअत फिक्री के साथ, वसअत कल्बी के साथ रायों को सुनना होता है और अपनी राय का इजहार करना होता है। इख्तलाफ़ राय में न तौहीन की जानी चाहिए, इख्तलाफ़ राय में न हदूद की पामाली होनी चाहिए और इख्तलाफ़ राय में न इत्तेहामबाजी होनी चाहिए और इख्तलाफ़ राय में न तुर्श कलामी और न तलख नवाई होनी चाहिए। इख्तलाफ़ राय इल्मी और संजीदा अंदाज में राय पेश की जा सकती है। तो जब इख्तलाफ़ राय पाया गया यानी राय सामने आई तो अब सवाल यह है कि उम्मत मुस्लिमा का उमूम यानी आम मुसलमान एक फर्द की राय पर अमल करें या एक तरफ से पूरा इदारा जिसमें तमाम तबका के उलमा शामिल हैं और वह फैसला कर रहे हैं गौर व खौज के बाद, घंटों के बहस व तमहीज़ के बाद वो एक फैसला कर रहे हैं, तो अब एक फर्द की राय काबिल एतमाद मानी जाएगी या उस पूरे इदारे का किया हुआ फैसला काबिल एतमाद माना जाएगा? इदारे का फैसला जो है वो गवाहियों की बुनियाद पर है और गवाहियों की बुनियाद पर जब कोई जो फैसला किया जाएगा तो क्या शरीयत इस्लाम में उस फैसले को रद्द करने की इजाज़त देती है? खुद शरई उसूल ये है, हमारी फिकह की किताबों में किताबुल कज़ा की बहुत तफसीलात हुआ करती हैं, उसमें जो काजी होता है वो काजी जो गवाहियाँ सुनकर कोई फैसला कर देता है उसके बाद फिर पहला माजूर शुदा काजी या बरतर शुदा काजी अगर उस फैसले पर एतराज़ करेगा तो उसका एतराज़ काबिल कबूल नहीं होता है, इसलिए नहीं होता है कि वह अहदे कज़ा पर बाकी नहीं है। आज की जो कमेटियां हैं उन कमेटियों की हैसियत ऐसी है जैसे कि काजी होता है, काजी का फैसला तमाम गवाहियों के बाद शरई फैसला करार पाता है, लिहाजा रोयत हिमाड़ घवेलाड़ कमेटी का फैसला वह शरई फैसला है, उस पर अगर एतराज़ है तो इस एतराज़ का ताल्लुक अपनी ज़ात के साथ है। एक शख्स अगर उस फैसले से मुतमईन नहीं है तो उनको हक है कि वो अपनी राय पर अमल करें और फैसले को कबूल न करें, लेकिन उसका तफर्रुद होगा और इस्लामी उसूलों में ऐसा पाया जा सकता है
कि जम्हूरी उम्मत की राय एक तरफ है और किसी एक फर्द की राय एक तरफ हो और वह फर्द अपनी राय पर अमल करने का मुकल्लफ होगा। हजरात, करोड़ों इंसानों की ईद और उनका रोजा और एतकाफ, इसकी जिम्मेदारी अपने कंधों पर लेना कोई आसान चीज नहीं है, जैसा कि इब्तदा में भी अर्ज किया गया। इसलिए जब एक इदारे की तरफ से ही फैसला किया जा चुका है तो इदारा का फैसला सारे तस्लीम खम करके कबूल कर लेना चाहिए, न किसी शक का न किसी के शक का शक में मुतला रहना चाहिए और न तरद्दुद और इंतशार का शिकार होना चाहिए। मौजूदा दौर उलूम का जमाना है, आज के जमाने में मुख्तलिफ उलूम हैं जो इस्लामी अहकाम में तआवुन दे सकते हैं और तआवुन देते हैं। फलकियात, जोग्राफिया, इसके बानी तो असल में मुसलमान हैं। दुनिया में जब दुनिया की दूसरी कौमों के पास फलकियात का इल्म नहीं था, उस वक्त मुसलमान फलकियात के माहिरीन थे। जोग्राफिये के सबसे ज्यादा बड़े आलिम इब्तदाई दौर में तो मुसलमान उलमा थे। चुनाचे इस्लामी साइंसदानों की तारीख जब पढ़ी जाती है तो उसमें फलकियात के माहिरीन और जोग्राफी के माहिरीन और मौसमियात के माहिरीन का तफसील के साथ तस्करा आता है और इस सिलसिले में उनके तहकीकात, उनके कारनामे सब सामने हैं। इल्म हयात, इल्म फलकियात, इल्म हिसाब, इल्म जोग्राफिया, ये तमाम के तमाम इस्लाम के मुआरिज नहीं हैं, इस्लाम के मुआविन हैं। अब एक तरफ से अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम के इरशाद मुबारक है कि चांद देख करके रमजान का फैसला करना, चांद देख करके ईद का फैसला करना, इस हुक्म को भी बरक सामने रखना है। दूसरी तरफ से आज का जो इल्म है फलकियात, उसको भी सामने रखना है। जब ये दोनों जमा होंगे और जमा होकर के कोई फैसला किया जाएगा तो उसमें किसी तरफ से भी एतराज नहीं होगा। लेकिन अगर खुदा न खास्ता कभी अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम की इरशाद की बिना पर जो फैसला है वो कुछ और आ रहा है और फलकियात के जाब्तों के मुताबिक फैसला कुछ और आ रहा है तो उस वक्त इस्लामी उसूल क्या होगा? तो जवाब है इस्लामी, मैं इसकी एक मिसाल अर्ज करना चाहूंगा। मसलन इस्लाम में मसाजिद का किबला तय करने के लिए असल जाबता यह है कि हर इलाके की जो कदीम मसाजिद हैं वो कदीम मसाजिद मैयार होंगी नए मसाजिद के किबले का तायुन करने के सिलसिले में। अब कदीम मसाजिद जो है वो जिस डिग्री पर किबला दिखा रही है, आज का किबला नुमा या आज का कुतुब नुमा या आज का किबला दिखाने वाला कोई आला अगर उससे हटकर के किबला दिखा रहा है तो आज के आले का एतबार किया जाएगा या कदीम मसाजिद के उन सदियों से चले आ रहे किबले को मैयार बनाया जाएगा। इस्लामी फैसला यह है कि कदीम मसाजिद के सदियों से चले आ रहे किबले को बुनियाद बनाया जाएगा, आला जदीदा की बुनियाद पर उस किबले को रद्द नहीं किया जा सकता। बहरहाल हेवाल की तरफ से जो ऐलान किया गया उस ऐलान के पीछे उनकी घंटों के बहसो तमीज और अलाकों के आई हुई गवाहियां सामने रखी गईं और उसके बाद फिर उन्होंने मुत्तफ़ाका तौर पर इत्तेफाक राय के साथ अपना फैसला सुना दिया। इस फैसले के सुनने के बाद हमें इत्मीनान के साथ समझ लेना चाहिए कि रमजान इख्तिताम पजीर हो चुका है। इत्मीनान के साथ समझ लेना चाहिए कि हमारी आज की नींद बिल्कुल दुरुस्त हो गई है, किसी रोजी की कजा लाजिम नहीं है और ना एतकाफ करने वालों का एतकाफ नामुकम्मल रहा है। बहुत सारे भाइयों के जहन में सवाल है कि हमेशा अरब ममालिक में और यहाँ ईद के दरमियान और रमजान के दरमियान एक दिन का फसल होता है, ये कोई जाब्ता नहीं है। इससे पहले भी बारहा ऐसा हुआ है कि अरब ममालिक का रमजान और यहाँ का रमजान एक साथ शुरू हुआ और ऐसा भी पाया गया कि वहां की ईद और यहाँ की ईद एक साथ हुई है। इसमें एक इल्मी बहस है, उसको इख्तलाफ मताले भी कहते हैं जो अवाम की बहस नहीं है। बहरहाल इस वक्त खुलासा जो है वो ये है, नंबर एक, हमारा रमजान मुकम्मल हो चुका है। कल शाम रोयत हिलाल का जो ऐलान किया गया वो ऐलान हक है और उसकी बुनियाद पर ये वहम नहीं होना चाहिए कि इसका कोई रोजा छूट चुका है और आज की ईद की नमाज बिल्कुल दुरुस्त अदा हो गई है। अगर किसी साहिब इल्म शख्स को इस राय से इख्तलाफ हो तो वो अपनी इख्तलाफ राय का वो हक रखता है और उस राय की बुनियाद पर वो अपने लिए अमल कर सकते हैं। लेकिन जब आम मुसलमान सवाल करेगा कि मुझे इस मुअज्जज़ शख्सियत की राय पर अमल करना है या दूसरी तरफ से जम्हूरी उम्मत की राय पर अमल करना है तो जवाब आएगा कि आप जम्हूरी उम्मत की राय पर अमल करें, उनकी राय उनकी जात के साथ है। इस सिलसिले में एक अहम उसूल जहन में रखना चाहिए, वो ये कि जब भी रोयत हिलाल का मसला आता है तो बहुत सारे भाई इस सिलसिले में गैर जरूरी तबसरा आ रही और बाज दफा गैर जरूरी तनकीद आ रही भी करने लगते हैं। तनकीदें करना, तबसरे करना, ये मुतअद्दद वजूह से गलत चीज है। इस वजह से कि जिनके कंधों पर यह जिम्मेदारी है वो समझते हैं कि एक तरफ से हमारे सामने दीन के अहकाम हैं, दूसरी तरफ से उम्मत की सूरत हाल है, तीसरी तरफ से आलात जदीदा
के तकाजे भी हैं, उर्वे जदीदा के तकाजे भी हैं, और चौथी तरफ से उम्मत का जो मिजाज है और वो जज्बातियत और इश्तियाल वाला मिजाज है, ये सारी बातें सामने रख करके गौर व खौज के बाद फिर वो कोई फैसला सुनाते हैं। उनके फैसले से, उनके फैसले को मौजूए बहस बनाना और फिर तरह तरह के कमेंट्स पास करना, ये सही रवैया नहीं है। सलामती तबा का मिजाज ये है, सलामती तबा का तकाजा ये है कि हमने एक इदारे के हवाले काम कर दिया है और वो इदारे वाले गौर व खौज के बाद, तहकीकात के बाद जो फैसला सुनाते हैं, हमें आँख बंद करके उसके फैसले पर अमल करना चाहिए। उन्होंने फैसला सही सुनाया तो अल्लाह के यहाँ उसको अजर भी मिलेगा और हमारा अमल भी सही हो गया, और अगर उन्होंने तमाम तर कोशिश के बावजूद उनका फैसला गलत हो गया है तो हम उसके मुकल्लफ नहीं हैं। हम अवाम उनके किए हुए फैसले के मुताबिक अमल करेंगे, और अमल करने के बाद हम इंदल्ला हरगिज माखूज नहीं होंगे, इंशाल्लाह इंदल्ला हम माजूर होंगे। बहरहाल बतौर खुलासा की अर्ज़ ये है कि रमज़ान मुकम्मल है, ईद की नमाज दुरुस्त हो चुकी है, एतकाफ़ जिन हजरात ने ख़त्म किया है उनको मज़ीद किसी दिन के एतकाफ़ का की कज़ा नहीं करनी है, और मुतअद्दिद अहले इल्म ने इस सिलसिले में जो वजाहतें की हैं वो वजाहतें बिल्कुल दुरुस्त और हक हैं। उनकी तायीद के साथ आप हजरात की खिदमत में ये मुंतशिर गुजारिशात अर्ज़ की गई। अल्लाह करे कि हमारा जहन इल्मी भी बने और हमारा जहन हक कबूल करने वाला भी बने, और हमारा रवैया जो है वो सलामती तबा का रवैया हो, और हमारा मिजाज जो है वो इख्तलाफ़ राय सुनने का और इख्तलाफ़ राय को तौहीन और तशनी का जरिया न बनाने का अल्लाह ताला हमें मिजाज अता फरमाए। जैसा कि दीन चाहता है वैसा ही मिजाज हमारा बनना चाहिए। उदउ इला सबील रब्बिका बिल हिकमा वल मौइज़तिल हसना, हम भी जब भी कोई बात कहें हिकमत के साथ, दलील के साथ, तदब्बुर के साथ, एहतराम के साथ, फ़र्क़ मरातिब के साथ, तौहीन किए बगैर अपना मौक़िफ़ ज़ाहिर करना चाहिए, और वो मौक़िफ़ सामने आ चुका है। जुम्हूरी उम्मत की राय और मुख्तलिफ़ इदारों मुख्तलिफ़ शख्सियात की तरफ से जो वजाहतें आ गई हैं उन वजाहतों के बाद इस वजाहत की मज़ीद ज़रूरत नहीं थी, लेकिन चारों तरफ से जब बहुत ज़्यादा इसरार हुआ उस इसरार की बिना पर मजबूर होकर के ये मुख्तसर से वजाहत अर्ज कर दी गई। अल्लाह जल्ला शानहु हमें दीन सही समझना भी नसीब फरमाए और उम्मत के सही रहनुमाई की तौफीक भी अता फरमाए, और सही रहनुमाई करने के लिए जैसा इल्म, जैसा तकवा, जैसा तदयुन और जैसी दूरंदेशी और बसीरत और सरफ निगाही चाहिए, अल्लाह ताला शानहु अहले इल्म को वो तमाम चीज़ें अता फरमाए। वा आखिर दावाना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन बिरहमतिक या अरहमर राहिमीन।